कल मैंने बनाया था यखनी पुलाव और उसके साथ बनाया था ये पिंक रायता चटनी और दोनों का कॉम्बिनेशन अमेजिंग था। दही के साथ थोड़ा सा पानी मिलाकर अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। फिर ऐड करेंगे नमक, चाट मसाला पाउडर, भुना हुआ जीरा और काली मिर्च का पाउडर, मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और इसे साइड में रखेंगे। फिर है मेरे पास भुना हुआ टमाटर, लाल सूखी मिर्च और 4-5 लहसुन की कलियां। इसे ग्राइंड करके दही के अंदर डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बस हो गया हमारा रायता रेडी। बहुत ही चटपटा सा इसका टेस्ट है, तो एक बार इस रायते को जरूर ट्राई करें।